जैकेट अयान भी पहना है। चलो बाहर। तो गाइस कि बाहर जा रहे हैं, हमें कहाँ जाते हैं वहाँ मिलेंगे। वेलकम टू माई ब्लॉग। प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो आज जा रहे हैं, अभी सुबह के बज रहे हैं 8 o'clock। नाश्ता करने जा रहे हैं बाहर। वेलकम बोल। हाय। हाय। तो अभी नाश्ता कर पाते हैं घर को। नाश्ता वो रेगुलर जो लास्ट टाइम भी देखे थे। आज क्या चेंज लिए तो दिखाता हूँ, ठीक है। सो विल बी मूविंग आउटसाइड नाउ। चेंज करे, एटलीस्ट समथिंग सुने, ठीक है। चलो बाहर आ गए हम। ये चाबी है नहीं, मेरे पास चाबी है। हाँ है। गुड। मी मोर। किधर है? 16 बाहर जाने की। चलो। तो गाइस देखो, अभी हमें निकले। कहाँ जाने का अभी? नाश्ते को। किधर? कृष्णा जाते हैं, नंदिनी। हाँ, श्रीनिधि जाएंगे। करे ट्रैफिक रहती ना बहुत। नहीं रही तो ठीक है। चलो, सम अदर वे, कुछ अलग रास्ता। ले स्टार्ट करो। अंदर है आलू की सब्जी, दिखाओ। देयर इज आलू वेजिटेबल इनसाइड। एंड खा रही हूँ दोनों जने। अभी हमारा नाश्ता आया नहीं, खा रहे हैं। हमारा अभी आना भी है, वेटिंग। नहीं, वेट कर रही है अभी खाना नाश्ता आने। ये भी एक प्लेन डोसा। दिस इज प्लेन डोसा। नो चटनी, इसमें चटनी रहती है लेकिन आलू नहीं रहता। सिर्फ प्लेन डोसा विद चटनी एंड सांभर। एट लास्ट ये है मेरा सेट डोसा। तीन है, और चटनी और दाल या सांभर। दिस इज माई सेट डोसा। सो आई विल बी एंजॉइंग माई सेट डोसा। साइड डब्बे को टपड़ा टपड़ा
ये बड़ी सूप खा रही हूँ मैं, एक और इतनी धूप है। यहाँ चल रही हूँ मैं, मेरे को फुल ऑफ ट्रैफिक। और बड़े कोशिशों से यहाँ पे एक पाइप फिक्सिंग का काम चल रहा था घर में, उसको फायर लगा के उसको पाइप को कुछ ट्रिमिंग या कुछ पतला छोटा मोटा कुछ करके, और उसके बाद बड़ी कोशिशों के बाद करके उसको ये बाल्कनी के लिए पानी वैसा नहीं ठीक है लाइन बंद करेंगे क्या हुआ? इसमें से पाइप में से बाहर पड़े हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ब्लॉग। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक्स फॉर वाचिंग। नाश्ता करने आए सो है, तो आज का नाश्ता भी दिखाऊंगी आपको। सुबह के 8:30 हो रही और काफ़ी लोग भी आए हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। आज बड़ा नहीं है क्योंकि अयान को खांसी है, coughing too much, so only boiled idli and lentils का सूप, गरम गरम इडली। लेंटिल्स का सूप मई बोलते हैं, लेंटिल्स और दाल एक ही, सांबर भी एक ही, कुछ भी बोल सकते हैं। लेंटिल्स बोल सकते हैं, दाल बोल सकते हैं, और फिर सांबर बोल सकते हैं। हाँ है नहीं फ्रेंड्स। टी, चाय, इडली एंड लेंटिल्स का सूप है कि नहीं।